नमस्कार दोस्तों, मैं अनु माथुर आपका स्वागत करती हूं अपने YouTube चैनल ज्ञान सरोवर पे। दोस्तों, सर्दी जुकाम में तकलीफ बढ़ जाती है। हालांकि यह कोई गंभीर बीमारी नहीं है, लेकिन यह देखा जाता है कि इस बीमारी में दवाइयों का असर भी कम होता है। इसके लिए सबसे अच्छा होता है घरेलू यानी देसी नुस्खे का इस्तेमाल। घर में बनाए जाने वाले इन देसी नुस्खों से आप आसानी से सर्दी जुकाम को काबू में कर अपना इलाज कर सकते हैं। पेश है 5 घर में आसानी से बनाए जाने वाले घरेलू उपाय, जिनकी मदद से आप सर्दी जुकाम से चंद घंटों में निजात पा सकते हैं। पहला उपाय, दूध और हल्दी। गर्म पानी या फिर गर्म दूध में 1 चम्मच हल्दी मिलाकर पीने से सर्दी जुकाम में तेजी से फायदा होता है। यह नुस्खा न सिर्फ बच्चों बल्कि बड़ों के लिए भी कारगर साबित होता है। हल्दी एंटीवायरल और एंटीबैक्टीरियल होता है, जो सर्दी जुकाम से लड़ने में काफी मददगार होता है। दूसरा उपाय, अदरक की चाय। अदरक के यूं तो कई फायदे हैं, लेकिन अदरक की चाय सर्दी जुकाम में भारी राहत प्रदान करती है। सर्दी जुकाम या फिर फ्लू के सिम्टम्स में ताज़ा अदरक को बिल्कुल बारीक कर लें और उसमें 1 कप गर्म पानी या दूध मिलाएं। उसे कुछ देर तक उबलने के बाद पिएं। यह नुस्खा आपको सर्दी जुकाम से राहत पाने में तेजी से मदद करता है। तीसरा उपाय, नींबू और शहद। नींबू और शहद के इस्तेमाल से सर्दी जुकाम में फायदा होता है। 2 चम्मच शहद में 1 चम्मच नींबू का रस 1 गिलास गुनगुने पानी या फिर गर्म दूध में मिलाकर पीने से काफी लाभ होता है। चौथा उपाय, लहसुन। लहसुन सर्दी जुकाम से लड़ने में काफी मददगार होता है। लहसुन में एलिसिन नामक एक रसायन होता है, जो एंटीबैक्टीरियल, एंटीवायरल और एंटीफंगल होता है। लहसुन की 5 कलियों को घी में भूनकर खाएं। ऐसा 1-2 बार करने से जुकाम में आराम मिल जाता है। सर्दी जुकाम के संक्रमण को लहसुन तेजी से दूर करता है। 5वां उपाय, तुलसी पत्ता और अदरक। तुलसी और अदरक को सर्दी जुकाम के लिए रामबाण माना जाता है। इसके सेवन से इसमें तुरंत राहत मिलती है। 1 कप गर्म पानी में तुलसी की 5-7 पत्तियां लें। उसमें अदरक के 1 टुकड़े को भी डाल दें। उसे कुछ देर तक उबलने दें और उसका काढ़ा बना लें। जब पानी बिल्कुल आधा रह जाए तो इसे आप धीरे धीरे पी लें। यह नुस्खा बच्चों के साथ बड़ों को भी सर्दी जुकाम में राहत दिलाने के लिए असरदार होता है। आपको हमारा यह वीडियो कैसा लगा, कमेंट्स में बताएं और इस वीडियो को लाइक एवं शेयर करें और हमारी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। धन्यवाद।